हेलो दर्शकों, आज के नुस्खा में आप सबका स्वागत है। देखिए, बहुत सर्दी जुकाम होता है ना, कुछ खाने का मन नहीं करता और फल फ्रूट कुछ भी खाएं तो तसल्ली नहीं होती, रोटी तो चाहिए होता है। तो आप लोग देखिए, आज ये एक रोटी बेल के मैंने रखी हूँ और ये मलाई है और ये सामग्री है जो बीच में डालूँगी कि औषधि का भी काम करेगा हमारे सर्दी जुकाम में और स्वाद का भी काम करेगा। तो इससे दो फ़ायदा है। तो देखिए, ये है कस्तूरी मेथी, ये अजवाइन है, ये कलौंजी है, ये है अलसी का पाउडर पीसा हुआ है और ये नमक है, ये मिर्ची है। तो मिर्ची अपने स्वाद के अनुसार, ज़्यादा खाते हो तो ठीक है, कम खाते हो तो उस तरह से आपने लगा। ये मलाई है, तो पहले इस पे हमने 1 चम्मच मलाई लगाना है। ये देखिए, इसको पूरा लेप कर देना है ये रोटी में। ये देखिए, लेप कर दिया हमने, अच्छे से लेप कर देना। उसके बाद हमने कस्तूरी मेथी को पूरा छीट के, फिर ये कलौंजी को हमने, फिर ये अलसी पाउडर को हमने, ये देखिए, फिर अजवाइन को हमने, फिर ये नमक को हमने स्वाद अनुसार, फिर ये मिर्ची पाउडर। तो सारे चीज़ें इसमें हमने डाल दिया। तो अब इसको हमने रोल बना के परांठी बनाने हैं। इतना स्वाद लगेगा। और देखिए, कल हमें जुकाम हुआ था और कल मैं कुछ खाने का इच्छा नहीं कर रहा था, मैंने खाई एक बना के और आज 60-65% मेरा ठीक है। तो मैं सोची आप लोगों में शेयर करूं, आप लोगों को भी बताऊं। ये तो अभी मौसम आ रहा है ना, तो बहुत ज़रूरी है ये सबको जानकारी होना कि मतलब इस तरह से खाना चाहिए। तो ये अब हमने इसको रोल बनाना है। रोल बना के फिर आटे के साथ हमने बेल के तवे पे पका लेना है। फिर बताते हैं हम आपको। तो हमने देखो इस तरह से रोल बना लिया, बिल्कुल पतला करके इसको रोल बना लिया। अब इसको हमने इसको बेलन से थोड़ा पतला कर लेना है और थोड़ा मोटा भी रहेगा तो ठीक लगेगा, बहुत टेस्टी लगेगा। ये इतना टेस्टी लगता है कि आप बोलोगे कि हम रोज़ खाएं ये। और देखो, फ़ायदा भी करेगा, हर चीज़ इसमें है जितना हमें चाहिए। इसे हमने डाल दिया। डालने के बाद इसको सरसों के तेल थोड़ा थोड़ा हम लगाएंगे। घी नहीं डालना है क्योंकि गला ख़राब है तो हरज करेगा घी। और रिफ़ाइन भी नहीं डालना है क्योंकि रिफ़ाइन भी हरज करता है गले ख़राब में। तो हमने बस ये सरसों के तेल में इसको धीमी आंच में पकाना है और इतना टेस्टी हो जाएगा ना कि आप बोलोगे कि रोज़ चलो ब्रेकफास्ट में यही मिल जाए तो ज़्यादा बेहतर है। तो अभी मैंने निकालना है, फिर प्लेट सजाती हूँ। तो देखो दर्शकों, ये कितनी सुंदर परांठी बन गई। प्लस आपको अदरक वाली चाय बना के दिया है, तुलसी अदरक वाली, क्योंकि अब इसके साथ कोई चीज़ का गुंजाइश नहीं है। इतना टेस्टी ये लगता है कि सूखे ये खा सकते हो। ऐसे सॉस रख दिया है, यदि आपके रिक्वायरमेंट है तो ले लो, वरना ये ऐसे देखिए, इतना खास्टा है ना, इतना अच्छा है। और साथ में सारा ये देखो, इतना अच्छा है खाने में कि आप हमेशा बोलोगे कि हम ब्रेकफास्ट में हमें यही चाहिए। थैंक यू वेरी मच। सब्सक्राइब करना मत भूलना प्लीज़।